सबसे पहले आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार और प्रणाम। स्वागत है आपका आज के एक और नए ब्लॉग में। और आज के ब्लॉग की शुरुआत कर रहा हूं मैं अपने घर से, ग्राम सभा पंगरियाना से। और अभी मैं जा रहा हूं स्कूल में, जहां पर कि आज एनुअल फंक्शन डे है और उसका कुछ प्रोग्राम है। सो आप कंटिन्यू बने रहिए मेरे साथ ब्लॉग में और देखते रहिए पहाड़ की इन हसीन वादियों को। और आज जो है मौसम एकदम साफ़ है, खिला खिला हुआ है। बादल की कहीं भी एक छींटी भी नहीं है, आप देख सकते हैं। वाह। और ये है अंशिका, वो देखो अभी अंशी, ये देखो, ये खोली पर जानी चावार ए काली जानी ओए देखा ऊपर चली गई वो तो अभी। और अभी जो है हम पहुंच चुके हैं आइडियल एंजल स्कूल में, जो कि इंग्लिश स्कूल है, साथ में हिंदी भी है, मगर जो है ज़्यादा फोकस जो है इंग्लिश पे जोड़ दिया जाता है यहाँ पर। और अभी जो है नीचे जाते हैं। पूजा दीप नमस्तुते शुभं करोतु कल्याणं आरोग्यं सुख संपदां मम बुद्धि प्रकाशं च भो पूजा दीप नमस्तुते। और अभी जो है यहाँ पर बच्चों द्वारा डोली का नृत्य किया जाएगा और साथ में बच्चे भी नाचेंगे। आप कंटिन्यू बने रहिए ब्लॉग में और देखते रहिए देवभूमि उत्तराखंड की संस्कृति। ये है हमारी संस्कृति और आप बने रहिए हमारे साथ कंटिन्यू ब्लॉग में। और अब जो है यहाँ पर डोली द्वारा निकाला जा रहा है, जैसे कि डोली को उसके बाद जो है बाकी लोग नाचेंगे, नृत्य करेंगे और डोली में जो है दिमाग सुनाता है।